और गाइस यार देख सकते हो बारिश की वजह से कितना गड्ढा बना हुआ, उससे भी ये निकल के आ चुका है यहाँ पे। तो इसकी पावर का आइडिया आपको लग गया होगा। ये गाइस देख सकते हो इसका नाइट का व्यू, ये सारी लाइट्स वगैरह बंद है। तो ट्रैक्टर की लाइटिंग का फोकस देख सकते हो कितना ज्यादा है। ये इसका कम्प्लीटली नाइट व्यू। गाइस यार तो ये अपना आरसी जॉन्डियर 5050D ट्रैक्टर, इसको हमने 4 व्हील ड्राइव में कन्वर्ट कर दिया है। तो इसको 4x4 बनाने के बाद इसकी पावर काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। अब हम इससे काफी ज्यादा ऑफ रोडिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इसको स्टेप बाय स्टेप 4 व्हील ड्राइव में कन्वर्ट करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, और इसकी फुल मेकिंग वीडियो देखना चाहते हो तो इसकी फुल मेकिंग वीडियो अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन या आई बटन दोनों में मिल जाएगा, वहां से जाके चेक कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। तो चलिए इसकी मेकिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
है।